नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि इस बदलते हुए मौसम में अपने बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम से हम कैसे बचा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जो बदलता हुआ मौसम है इसमें सर्दी खांसी जुकाम के जो चांसेस है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं, क्योंकि जाती सर्दी आती सर्दी दोनों ही ख़राब होती हैं। तो इस केस में मैं आपको यहाँ पर एक ऐसी रेमेडी बताने वाली हूँ कि जो अगर आप अपने बच्चों को खिलाते हैं तो यकीन मानिए आपके बच्चों को जो सर्दी खांसी जुकाम है ना वो होगा ही नहीं, और अगर हो गया है तो वो भी चुटकियों में जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए होगा। इसके लिए आपको चाहिए होगी काली मिर्च की 3 से 4 दाने। इसी के साथ साथ आपको चाहिए होगी 1 लौंग, और साथ ही साथ आपको चाहिए होगा अदरक का पाउडर, जिसको हम सौंठ भी बोलते हैं। सौंठ का आपको पाउडर चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है अदरक का जूस निकाल लीजिए, ½ टेबल स्पून, आधी चम्मच। और साथ ही साथ आपको चाहिए होगा शहद। अब आपको इसके साथ में करना क्या है, चलिए मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ। आपको क्या करना है, ये जो आपकी काली मिर्च और लौंग है इसको आपको तवे पे कर लेना है रोस्ट, मतलब कि हल्का सा भूंजना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसका एक पाउडर टाइप में बना लेना है। जब इसका पाउडर बन जाएगा देन आपको एक बाउल लेना है, उसमें उस पाउडर को डालना है। उसके बाद जो आपका अदरक है, अदरक का जूस या अदरक का पाउडर जो भी आप यूज़ करिए वो लीजिए। उसके बाद आपको डालनी है शहद। ये सारी चीज़ें आपको कर लेनी है अच्छी तरीके से मिक्स, और इन सब चीज़ों को जब आप अच्छी तरीके से मिला लेंगे उसके बाद आपको देना है बच्चे को इसको खाने के लिए। एक बात का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि ये जब आप बच्चे को खाने के लिए देंगी तो उसके बाद आपको बच्चे को कुछ भी और पानी या कुछ और खाने को नहीं देना है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो ये अगर आप अपने बच्चों को सर्दियों में खाने के लिए देती हैं तो यकीन मानिए आपके बच्चों को जो सर्दी खांसी जुकाम है वो बिल्कुल होगा ही नहीं, और अगर हो गया है तो वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा। तो आई होप ये छोटा सा वीडियो यूज़फुल हो। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा सभी मेंबरों के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।